नमस्कार। सद्भावना आयुर्वेद में आपका स्वागत है। आज हम आप लोगों को सूखी खांसी यानी ड्राई कफ, जिसे नॉन प्रोडक्टिव कफ भी कहते हैं, उसका अचूक और अनोखा नुस्खा मैं बताऊंगा। चाहे वह किसी भी प्रकार की खांसी हो, उससे तुरंत आपको राहत मिलना शुरू हो जाएगा। यह आयुर्वेद का अद्भुत, अनोखा और साध्य नुस्खा है। दोस्तों, आप लोग शुरू से अंत तक वीडियो को सुनने का प्रयास कीजिएगा, जिससे आपको पूर्ण रूप से लाभ मिल सके। अब देखिए, सूखी खांसी का जो कारण है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। जैसे कोल्ड के चलते फ्लू हो गया या वायरल इन्फेक्शन हो गया, डस्ट के चलते हो सकता है, लंग इन्फेक्शन कोई हो गया उसके चलते, सिस्टिक फाइब्रोसिस, और एक COPD डिजीज कहते हैं जिससे क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज, एक्यूट ब्रोंकाइटिस, ब्रांकिएक्टेसिस, सोर थ्रोट यानी गले में सूजन, टंसिलाइटिस, एलर्जिक कफ, ड्राई कफ या वायरल इन्फेक्शन। जैसे अभी आपका कोरोना आया था तो उसमें भी इस टाइप की खांसियाँ बहुत होती थी और उसमें हम लोगों ने इसको उपयोग किया। बहुत ही कारगर नुस्खा है। तो जब उस समय कोरोना आया था तो कोरोना के काल में देखा गया कि ये सबसे कारगर नुस्खा साबित हुआ था और आज भी हम लोग इसका उपयोग करते हैं। बहुत ही कारगर नुस्खा है। अब इसका लक्षण देखिए क्या क्या होता है। खांसते खांसते कभी कभी आदमी का चेहरा लाल हो जाता है, गले में दर्द होने लगता है, गले में खारिश होने लगती है, कभी कभी बलगम थोड़ा आ भी जाता है, थोड़ी राहत मिल जाती है, जुखाम हो जाता है, नाक से पानी आना, गले में गुदगुदी, खुजली, सूखी खांसी और सांस फूलने जैसा, खांसते खांसते कभी कभी सांस फूलने लगता है, छाती में दर्द होने लगता है। ये आदि लक्षण सूखी खांसी के आते हैं। तो अब इसके डायग्नोसिस में तो जो एलोपैथ के डॉक्टर लोग हैं वो क्या करते हैं कि एक तो छाती पर अपना स्टेथोस्कोप रख करके देखते हैं कि कहीं रंकस वगैरह तो नहीं है या क्रेपिटेशन वगैरह तो नहीं है, वो देख लिया जाता है। बाकी एक्सरे करा करके लोग देख लेते हैं कहीं TB वगैरह का तो पेशेंट नहीं है या निमोनिया का तो पेशेंट नहीं है। यदि उसमें कुछ आया तो CT चेस्ट भी हो जाता है या एक ब्रांकोस्कोपी होता है, उसको करके लोग देखते हैं। कभी कभी ज़्यादा प्रॉब्लम होता है तो स्पायरोमेट्री करके भी लोग देख लेते हैं। और खून टेस्ट में यानी जो लैब में टेस्ट होता है उसमें CBC, ESR और उसके अकॉर्डिंग कुछ उसमें आया तो और आगे भी टेस्ट करके देखा जाता है। दोस्तों, अब उपचार इसका जो है वो उपचार कैसे करना है, तो पहले यदि कोई धूम्रपान करता हो और उसके चलते खांसी आती हो तो वो धूम्रपान को बंद कर दे। दूसरा, यदि आपको फाइबर डाइट भरपूर मात्रा में लेना है, आपको दिन भर हमेशा थोड़ा थोड़ा करके गुनगुना पानी पीना है और यदि प्रदूषण के चलते, धूल धक्कड़ के चलते आपका खांसी हो रहा हो यानी सूखी खांसी आती हो तो उससे भी आप दूर रहने का प्रयास करें। यानी किसी प्रकार का एलर्जी आपको परेशान कर रही है तो जिस चीज़ से आपको एलर्जी है उससे दूर रहें। और मैं अब आपको आयुर्वेद का अद्भुत, अनोखा और साध्य नुस्खा मैं बता रहा हूँ जो आपके घर पर ही मिल जाएगा। यानी हर चीज़ आपके किचन में ही अवेलेबल है। तो उसमें 10 ग्राम काली मिर्च ले लेना है, छोटी पीपर 10 ग्राम और सौंठ 10 ग्राम और 40 ग्राम गुड़ ले लेना है और इन औषधियों का खूब महीन चूर्ण करके गुड़ में उसको बढ़िया से कूट करके मिला लेना है, घोंट करके, और मटर की बराबर गोलियां बना लेनी है। एक एक गोली सुबह, दोपहर, शाम को आप चूसते रहें। आपकी हर प्रकार की खांसी, खास करके बातज और कफज खांसी में तो रामबाण नुस्खा है। और दोस्तों, यदि इसके आगे भी यदि आपको कुछ करना हो कि यदि ये न ले सके तो एक और चीज़ आपको मैं बता देता हूँ। कपर्दक भस्म यानी कौड़ी भस्म उसको कहते हैं। वो पान के पत्ते में 2 रत्ती रख करके और उसको धीरे धीरे चूसने से ये बातज और कफज खांसी जड़ से ख़त्म हो जाती है। यानी जो सूखी खांसी है
उसका तो ये रामबाण नुस्खा है। और दोस्तों, यदि ये भी ना आप कर सकें तो आप किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर पर जा कर के वहाँ से तालिसादी बट्टी ले लें। ये धूत पापेश्वर की आती है और एक एक गोली सुबह दोपहर शाम को मुंह में रख करके चूसें। यह भी एक रामबाण नुस्खा है। और यदि यह भी आपको न मिले तो बैद्यनाथ का महामरीचादि बटी आता है, वो आप एक एक ले करके तीनों टाइम चूसिए। उससे भी खांसी, सूखी खांसी का समूल नष्ट हो जाता है। या इसके ऊपर यदि आपको ज़रूरत पड़े तो आप किसी चेस्ट फिजिशियन से जा कर के अपना परामर्श ले सकते हैं। वैसे जो साधारण सर्दी जुखाम खांसी है वो इससे बिल्कुल ठीक हो जाता है। तो मैं आपके सेवा में फिर अगले वीडियो में मिलूँगा। तब तक के लिए नमस्कार। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक लोगों में शेयर करने का प्रयास करें। नमस्कार।